अगर आप सर्दी जुकाम एवं खांसी से बार बार आप दिन भर खांसते रहते हैं, खांसते खांसते आप बिल्कुल परेशान हो चुके हैं, तो उस कंडीशंस में आपको बिल्कुल कोई सिरप की आवश्यकता नहीं है। आज मैं आपको एक ऐसा देसी जुगाड़, जो आपके किचन में हर चीज़ उपलब्ध है, वहाँ से मैं एक ऐसी मेडिसिन बताऊंगा, एक ऐसा पेस्ट बताऊंगा जिससे आपकी खांसी मात्र और मात्र 1 से 2 दिन के अंदर ख़त्म हो जाएगी, एकदम ख़त्म हो जाएगी, ये गारंटी है। आप ध्यान से सुनिएगा, कुछ चीज़ों को मैं नाम बता रहा हूँ, उन सबका एक पेस्ट बनाना है। जैसे लहसुन, प्याज, अदरक, अजवाइन, मंगराइल, लौंग, इलायची, इन सबको, ठीक है, एक पेस्ट बनाना है शुद्ध घी में। अगर घी ना मिले तो आप शुद्ध सरसों का तेल यानी कि कड़ू तेल में आप पका सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा उसमें गुड़ डाल दीजिए और शुद्ध कड़ू तेल या फिर घी में उसे हल्के आंच से पका करके सुबह शाम और दोपहर 3 टाइम 1-1 चम्मच लीजिए। आपकी खांसी हमेशा हमेशा के लिए मात्र 2 दिन में ख़त्म, ठीक है। आप एक बार पेस्ट बनाइए, इस्तेमाल करिए, फिर विश्वास करिए, राइट।